رحمن رحمن ساعدني يا رحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأنا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث مهلكات وثلاث منجيات وثلاث كفارات وثلاث درجات، فأما المهلكات فشح مطاع وهوى متبع وإعجاب المرء بنفسه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. جلیل القدر صحابی رسول حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ سرور کونین حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تین چیزیں ہلاک کرنے والی ہیں اور تین چیزیں انسان کو نجات عطا کرنے والی ہیں. تین چیزوں سے گناہ مٹتے ہیں اور تین چیزیں گناہوں کو مٹانے والی اور تین چیزیں درجات کو جنتوں کے اندر بلند کرنے والی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں 12 چیزیں ارشاد فرمائیں، جس میں سے تین چیزیں انسان کو ہلاکت میں ڈالنے والی. اگر انسان ان تین چیزوں کو اختیار کرے گا تو دنیا اور آخرت میں ہلاک، تباہ اور برباد ہوگا. اور تین چیزیں نجات عطا فرمانے والی ہیں. اگر ان تین نصیحتوں کو یاد رکھے گا اور ان پر عمل کرے گا تو اللہ دنیا اور آخرت کی پریشانی اور مصیبتوں سے اسے نجات عطا فرمائے گا. تین چیزیں ایسی ہیں کہ ان پر عمل کرنے کے نتیجے میں اللہ گناہوں کو مٹا دیتا ہے، اور تین چیزیں ایسی ہیں جن پر عمل پیرا ہونے کے نتیجے میں اللہ آخرت میں جنتوں کے اندر درجات کو بلند فرمائے گا. وہ تین چیزیں جو انسان کو ہلاک کرنے والی ہیں، ان میں سے ایک چیز آپ حضرات کے سامنے عرض کر دی تھی کہ فشح مطاع، کہ ایسا بخل اور ایسی خواہش نفس جس کی اتباع کی جائے، غرض پرستی اور مفاد پرستی، کہ انسان اپنی غرض کا اور اپنے مفاد کا بندہ بن جائے اور اتنا ابن الوقت اور مفاد پرست بن جائے کہ ہر موقع پر اور مقام پر اس کو اپنی غرض اور اپنا مفاد ہی مقدم رکھتا ہے. تو ظاہر ہے جس کے دل کے اندر دوسروں کے لیے ہمدردیاں نہ ہوں، صرف اپنی غرض اور اپنا مفاد ہو، تو یہ چیز انسان کو دنیا کے اندر ہلاک، تباہ و برباد کرنے والی، اور آخرت کے اندر بھی یہ انسان نقصان اور چوٹے میں رہے گا. یہ تفصیل سے آپ حضرات کے سامنے عرض کر دی تھی. دوسری چیز رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمائی ہے وہ ہے کہ وَحَوَمْ مُتَّبَعُن، خواہشات نفس جس کی اتباع اور پیروی کی جائے. انسان کا اپنی نفس کی اتباع کرنا، اپنی خواہشات کی پیروی کرنا اور اپنے نفس کا کہنا ماننا، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات اور تعلیمات کو پسے پشت ڈال دینا. جب اللہ اور اللہ کے احکام ایک طرف اور دوسری طرف اس کے نفس کا تقاضا، اس کی خواہشوں کا تقاضا، تو ایسے موقع پر وہ اللہ اور اللہ کے رسول کے احکام اور تعلیمات کی پرواہ نہیں کرتا، بلکہ اپنے نفس کے تقاضوں کو پورا کرتا ہے، خواہشات نفس کی اتباع اور پیروی کرتا ہے. تو یہ شخص دنیا اور آخرت کے اندر نقصان اور ٹوٹے میں رہے گا. اور یہ خواہشات نفس کی پیروی، اپنے نفس کا اتباع اور اپنے نفس کا کہنا ماننا اور اس کی پیروی کرنا، انسان کی آخرت کی زندگی کو تباہ اور برباد کرنے والی ہے. جب انسان اپنے نفس کا پیروکار بن جاتا ہے اور خواہش نفس کی اتباع اور پیروی کرنے لگتا ہے تو اس کو ہر بھلا کام برا لگتا ہے، اللہ کے احکام سے جی چراتا ہے، نبی کی تعلیمات سے منہ موڑتا ہے، اور وہ گناہ جو انسان کی جسمانی اور روحانی زندگی کو
दुनिया और आखिरत की जिंदगी को तबाह और बर्बाद करने वाले हैं। इस नफ्स की इत्तिबा और पैरवी करने के नतीजे में वो तमाम गुनाह उसके लिए आसान हो जाते हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वहवम मुत्तबाउन, ऐसी ख्वाहिश कि जिसकी इत्तिबा और पैरवी की जाए, ये इंसान का नफ्स तो हमेशा बुराइयों का हुक्म देता है। कुरान करीम के अंदर अल्लाह ने फरमाया, इन्ना नफ्सल अम्मारतुम बिस्सू, के इंसान का नफ्स हमेशा गुनाहों का हुक्म देता है, जिसको नफ्से अम्मारा कहते हैं। कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारक व ताला ने इरशाद फरमाया, अफरअयता मन इत्तखज़ इलाहहु हवा, जरा बताइए वो कैसा आदमी है कि जो अपनी ख्वाहिशात नफ्स को और अपने नफ्स के कहना मानने को अपना खुदा बना लेता है। यानी दुनिया के अंदर अल्लाह ने अपनी अबूदियत और बंदगी के लिए भेजा, अपने अहकाम पर अमल करने के लिए भेजा, लेकिन ये अल्लाह के अहकाम को भुला देने के बाद अपने नफ्स का कहना मानता है, अल्लाह और अल्लाह के रसूल को खुश नहीं करता, बल्कि अपने नफ्स की खुशी में और उसी की फिक्र में हमेशा लगा रहता है। तो अल्लाह के खुदा और अल्लाह के माबूद मानने का तकाजा तो ये था कि अपने तमाम जज्बात, अपने ख्यालात, अपनी ख्वाहिशात नफसानी तमाम की तमाम अल्लाह की मर्जी और अल्लाह के अहकाम पर कुर्बान और निछावर और निसार कर देता, लेकिन इसने तमाम अमाल सिर्फ अपने नफ्स को खुश करने के लिए पूरा किए, तो इसने अल्लाह को अपना माबूद और खुदा नहीं बल्कि अपने नफ्स को अपना खुदा बना लिया है। कुरान करीम के अंदर अल्लाह ने इरशाद फरमाया, वमन अवल्लु मिम्मन इत्तबा हवाहु बगैर हुदा मिन अल्लाह, उससे ज्यादा गुमराह कौन होगा जो अल्लाह की तरफ से हिदायत के बगैर सिर्फ अपनी ख्वाहिशात नफसानी की इत्तिबा करता है और पैरवी करता है। कुरान करीम के अंदर अल्लाह ने एक जगह इरशाद फरमाया अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब करते हुए, लेकिन आपके वास्ते से आने वाली इंसानियत को खिताब है कि वला तत्तबिअल हवा फयुज़िल्लका अन सबीलिल्लाह, कि आप अपने नफ्स की और ख्वाहिश की पैरवी ना करें, ये ख्वाहिश नफ्स की पैरवी अल्लाह के रास्ते से तुमको गुमराह कर देगी। जो अपने नफ्स की ख्वाहिशात से बचेगा तो अल्लाह तबारक व ताला ने आखिरत के अंदर उसके लिए जन्नतें तैयार कर रखी हैं। वअम्मा मन खाफ मकाम रब्बिहि वनहा नफ्स अनिल हवा फइन्नल जन्नत हियल मअवा, जो मैदान महशर में अपने परवरदिगार के सामने पेश होने से और खड़ा होने से डरा और इसी खौफ से उसने दुनिया के अंदर अपनी ख्वाहिशात नफसानी की इत्तिबा और पैरवी करने से अपने आप को बचा लिया, अपने नफ्स का कहना नहीं माना बल्कि अल्लाह का कहना माना, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर उसने अमल किया, तो कुरान करीम के अंदर अल्लाह ने फरमाया कि उसका ठिकाना जन्नत है। लेकिन जो ख्वाहिश नफसानी का असीर और कैदी बन जाता है तो हर बुरे काम उसे अच्छे लगते हैं, उसके लिए नमाज छोड़ना आसान, रोजे छोड़ना आसान, उसके लिए गाली बकना आसान, चुगलखोरी और गीबत करना आसान, दूसरों को अपने हाथ पैरों से तकलीफें और अजियतें पहुंचाना आसान, दूसरों का नुकसान चाहना आसान, दूसरों का बुरा चाहना आसान। गर्ज ये के जो अच्छे काम है उसके नफ्स पर शाख और भारी गुजरते हैं और जो बुरे काम है उसके नफ्स की उसके नफ्स को भले लगते हैं और वो अपने नफ्स को खुश करने के लिए उन तमाम कामों को करता है जिसमें अल्लाह और अल्लाह के रसूल की नाफरमानी है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा किराम ने पूछा, ए अल्लाह के रसूल, इस दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा अकलमंद और समझदार कौन आदमी है और इस दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा कमजोर, नातवा और बेवकूफ और अहमक कौन आदमी है? आपने बड़े इबरत अंगेज और इबरत आमोज तरीके से उसका जवाब सहाबा किराम के सामने इरशाद फरमाया कि देखो, दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा समझदार और अकलमंद आदमी वो है कि जो अपने नफ्स का मुहासबा करे और मौत के बाद की तैयारी करे। और उसको मिसाल से समझाया कि जिस तरह कोई ताजिर और बिजनेसमैन और कोई दुकानदार दिन भर काम काज करने के बाद और अपनी तिजारत करने के बाद
जब हिसाब जोड़ता है शाम को, अगर उसके हिसाब में कुछ कमी आ गई तो फिर वो ये सोचता है कहीं ऐसा तो नहीं कि किसी ने मुझे धोखा दे दिया, कहीं ऐसा तो नहीं कि किसी ने माल या पैसे चोरी कर लिए, कहीं ऐसा तो नहीं कि हिसाब किताब में मुझसे गलती हो गई। इसी तगोदो और इसी फिक्र के अंदर बेचैनी और बेकरारी में पूरी रात गुजारता है, उसे चैन और सुकून नहीं आता जब तक कि उसका हिसाब पूरे तौर पर सही ना हो जाए। तो इसी तरह जो इंसान सुबह से लेकर शाम तक अमाल करे और बुरे अमाल अगर उससे सरजद हो जाए, जिस तरह ये दुनिया के लिए फिक्रमंद है दुनिया के नुकसान के एतबार से और पूरी रात बेचैनी और बेकरारी के अंदर गुजारता है, इसी तरह जिससे अल्लाह की नाफरमानी हो गई वो पूरी रात करवटे बदलते हुए गुजारे, अल्लाह की बारगाह में रोते और गिड़गिड़ाते गुजारे, इसी फिक्र के अंदर मशगूल रहे कि मुझसे ये गुनाह कैसे हो गया, मैं आखिरत में अल्लाह को मुंह कैसे दिखाऊंगा, कब्र के अंदर फरिश्तों का सामना कैसे करूंगा, सवाल और जवाब में पूरा कैसे उतरूंगा, जहन्नम के अजाब को कैसे बर्दाश्त करूंगा, महशर की होलनाकियां और सख्त होलनाकियों को कैसे बर्दाश्त करूंगा, इसी फिक्र के अंदर वो पूरी रात गुजारता है और अल्लाह की बारगाह में अपने गुनाहों पर ताइब होता है और मगफिरत तलब करता है। सबसे समझदार आदमी यह है और आखिरत में आने वाली जिंदगी की तैयारी करता है। और बेवकूफ इंसान वो है कि जो अपने ख्वाहिश नफ्स की इत्तिबा और पैरवी करता है और फिर भी अल्लाह तबारक व ताला की जन्नतों की, अल्लाह की रजा की, अल्लाह की खुशनुदी की उम्मीद रखता है। अल-कय्यसु मन दाना नफ्सा व अमिला लिमा बादल मौत والعاجز من تبع هواها وتمنى على الله او كما قال عليه الصلاه والسلام। अकल मंद वो आदमी है जो अपने नफ्स का मुहासबा करे कि कितने गुनाह हुए हैं और कितनी नेकियां हुई हैं, अपने गुनाहों को घटा दे और नेकियों को बढ़ा दे, गुनाहों को मिटा दे और नेकियों पर अपने आप को जमा दे। ये सबसे ज्यादा समझदार और आखिरत की तैयारी करे, मौत के बाद की तैयारी करे। बेवकूफ वो है मन तबा हवा, जिसने अपनी ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी और इत्तिबा की, वह तमन्ना अल्लाह और फिर भी अल्लाह ताला से रहमतों की, मगफिरतों की और जन्नतों की उम्मीद रखता है। अल्लाह तबारक व ताला समझ की तौफीक अता फरमाए, अपने अहकाम पर चलने की तौफीक नसीब फरमाए और ख्वाहिशात नफ्सानी की पैरवी और इत्तिबा से बचने की तौफीक नसीब। رحمان ساعدني يا رحمان।